से बाहर निकला, मैंने दूसरी चीज़ें ढूंढना स्टार्ट कर दी। इसमें तो कुछ नहीं है। अरे इसमें भी कुछ नहीं है। चलो रूम से बाहर चलते हैं। ऐसा दिख रहा है, चलो इसी से ऊपर चलते हैं। अरे नहीं, ग्रैनी फिर से आ गई। चलो जल्दी टेबल के नीचे छुप जाते हैं। ये देख ना मर्द, बार बार जाके टेबल के नीचे ही छुप जाते हैं। हिम्मत है तो बाहर आ साले। ग्रैनी तुम ज़्यादा बोल रही हो, लिमिट में बोला करो। हाँ हाँ ठीक है, जा माफ किया। जैसे ही ग्रैनी गई, मैं टेबल के नीचे से निकला और मैं दौड़ के चला गया ऊपर वाले रूम की तरफ, और मैंने नई नई चीज़ें ढूंढना स्टार्ट कर दी। अरे एक बॉक्स दिख रहा है, चलो जाके देखते हैं उसमें क्या है। ये तो खाली है। यहाँ पे कुछ और भी है, चलो देखते हैं इसमें क्या है। अरे आवाज़ क्यों किया? ग्रैनी आके फिर से चिल्लाएगी अब। ये क्या है? यहाँ कुछ तो है। ये तो व्हील क्रैंक है। चलो जल्दी से इसे उठा लेते हैं और देखते हैं ग्रैनी आई है नहीं। हाँ हाँ आ रही हूँ। चलो ग्रैनी आ गई, पता नहीं क्या है यहाँ नीचे, जंप करके ही पता चलेगा।